तो क्या चाह रहा है आजकल? आज हम बात करेंगे 5 ऐसी बहनों के बारे में जिनकी वीडियो में लॉजिक सेंस के अलावा बाकी हर चीज मिलेगी। अच्छा। हाँ, और जो चीज तुम समझ रहे हो वो भी मिलेगी। मेरा मतलब खुशी। बंदा खुशी के लिए तो वीडियो देखता है। मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। अब तुम लॉजिक का अंदाजा इसी बात से लगा लो, ये 5 बहनें हैं और इन्होंने अपने चैनल का नाम सिस्टर्स रखने की जगह अपनी नई इंग्लिश निकाल के सिस्ट्रोलॉजी रख लिया है। पता नहीं इनको लगता है कि इंग्लिश इनके अब्बा जी ने आजाद की है, ये इंग्लिश के साथ जो भी बलात्कार करना चाहें वो कर सकती हैं। वैसे इत्तेफाक से हम भी 5 भाई हैं। मुझे लगता है मुझे अभी अपने चैनल का नाम बदरालोजी रख लेना चाहिए। अब अगर किसी ने गलती से मेरी वीडियो बात कर ली तो उसने कमेंट वाली बकचोदी लगाने से नहीं रहना कि भाई तुम अपने चैनल का नाम कुछ भी रोको, हमें क्या मसला है। मसला आप लोगों को नहीं है, मसला ये है कि इंग्लिश मेरे अब्बा की नहीं है, वो सिस्ट्रोलॉजी के अब्बा की है। मुझे उनसे इजाजत लेनी पड़ेगी। इकरा मैडम के पास एक बहुत बड़ा टैलेंट है, लोगों को बेवकूफ बनाने वाला। जैसे इंडिया के सीरियल खत्म होने का नाम ही नहीं लेते, वैसे ही मैडम के पास अगर एक टॉपिक आ जाए वैसे वो भी खत्म होने का नाम ही नहीं लेता है। अच्छा। जैसे नेटफ्लिक्स की सीरीज आती है, मैडम अपनी ब्लॉग्स ऐसे बनाती हैं। निकाह की तैयारी शुरू हो गई, निकाह की डेट फिक्स होगी, निकाह पे महेश मल्होत्रा का ड्रेस पहनूंगी, निकाह पे कौन कौन आएगा, निकाह से पहले बाहर जाना बंद, निकाह निकाह निकाह। यार बस कर दे। अरे बस कर भाई, और पागल कर दिया, पीछा छोड़ दे। अगर गलती से निकाह खत्म हो गया तो फिर इनका हनीमून पैकेज शुरू हो जाएगा। मेरा ख्वाब था एक खूबसूरत घर जहां हमारे बच्चे का मुस्तकबिल रोशन हो और हमारी जिंदगी खुशहाल गुजरे। ये वीडियो 5 साल पहले की है जब इकरा कवल सिर्फ 25 सालों की थी। आज 5 सालों बाद भी ये सिर्फ 25 सालों की ही है। अब बात करते हैं दूसरी बहन हीरा फैसल की, जिसके अंदर बहुत ज्यादा टैलेंट है। पहला टैलेंट लिपसिंग करना। कब मम्मी डैडी मेरे तू पटाएगा, लेके बैंड बाजा घर मेरे आएगा। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਮੋ ਸੀ ਉਦੋਂ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। चल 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 ए, गाड़ी स्टार्ट कर। ਤੇ ਕਿਸੇ ਡੂੰਗੇ ਆਸ਼ਿਕ ਨੇ ਥੱਲੇ ਕਮੈਂਟ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੋ ਕਿਊਟ। ਮੈਂ ਤੇ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਇੰਨੇ ਪੱਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਕਿੱਥੋਂ ਦੀ ਰਹੇ ਨੇ। अरे बस कर भाई, और पागल कर दिया, पीछा छोड़ दे। हीरा के पास एक और टैलेंट भी है, लोगों को बेवकूफ बनाने वाला। आई होप कि मैं इस प्रैंक को अच्छे से कर सकूं और मैं रो नहीं। हाँ जी, ये मोहतरमा आप प्रैंक करने लगी हैं अपनी बड़ी बहन के साथ जिसका निकाह होने वाला है। ये इकरा के कमरे पर कब्जा करके इसे कहेगी आप इस कमरे से दफा हो जाए, ये मेरा कमरा है। पापा से मैंने बात की है, पापा कह रहे थे ये रूम तुम्हारा है। ये तो गौतम मरा अभी है नहीं, तो जायदाद नाम लगवाने वाले पहले आ गए। मैं क्या करूं, पापा ने तो मुझे कहा है। अच्छा। इससे अच्छा प्रैंक तो मैं अपना खड़ा करके कर लेता हूँ। बोतल के ऊपर 5 रुपए वाला ठीपा। मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। यकीन करो यार, ऐसा प्रैंक देखने के बाद मैं 3 घंटे सदमे में चला गया। पब्लिक ऐसे प्रैंक देखती है जिसमें कैमरा किसी ने हाथ में पकड़ा हुआ है और मोहतरमा जिस साइड पे जा रही है कैमरा भी उसी साइड पे जा रहा है। पापा से मैंने बात की है, पापा कह रहे थे ये रूम तुम्हारा है। ये तो गौतम मरा अभी है नहीं, तो जायदाद नाम लगवाने वाले पहले आ गए। मैं क्या करूं, पापा ने तो मुझे कहा है। कम से कम बंदा कैमरे की फ्लैश लाइट तो बंद कर देता है ताकि जिसके साथ प्रैंक हो रहा है वो कैमरा ना देख ले। बोलूं मैं अपनी जगह नहीं छोड़ती हूँ। ओए मुझे दिख गया है। क्या? कैमरा तो ऐसे एक्सपोज किया जा रहा है जैसे पब्लिक को इसकी समझ नहीं आई होगी। वैसे ये बात तो सच है, पब्लिक को इनके नकली प्रैंक से छमकना फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि वो प्रैंक थोड़ी देखने आते हैं, वो तो यहाँ कुछ और देखने आते हैं। पब्लिक का ध्यान तो किसी और तरफ होता है। कहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अब बात करते हैं इकरा के अब्बू की तीसरी गलती फातिमा की, जिसे सिद्धू मूसेवाले के मरने का कुछ ज्यादा ही अफसोस हुआ है, इसलिए इसकी तस्वीर अभी तक अपनी डीपी पर लगा के रखी हुई है। आजकल दियां गंदियां औलादा अपने सके माँ प्यो नाल नहीं वफा कर दी जिन्हें सिद्धू मूसे नाल कीती बैठी है। अरे बस कर भाई। आ वाली बकचोदी किसी मुंडे ने की होंगी तो यकीन मनो हुण तक आवाम ने उसकी हर्षा पाड़ के सराहने ला देनी सी। जी मैडम जी, मैं आपकी फीलिंग समझ सकता हूँ। आपको शादी की काल मची हुई है लेकिन अभी आप शादी करवाओगे नहीं क्योंकि कंटेंट बहुत जरूरी है। शादी से भी ज्यादा कंटेंट जरूरी है। अभी शादी करवा ली तो 4 साल बाद आने वाला कंटेंट जाया हो जाएगा। 2 साल का कंटेंट पहली बहन की शादी से निकल आया, अगले 2 साल का कंटेंट दूसरी बहन की शादी से निकल आएगा, फिर बारी आएगी इनकी, अगले 2 साल का कंटेंट इनकी शादी से निकलेगा। शादी से ज्यादा कंटेंट जरूरी है, इसलिए कंटेंट पर फोकस करें। क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। मुझे साजन के घर जाना है। मैं सोच रहा सी अगर खानदान दे विच इक अद्धा बगैरत होवे ते काम चल जांदा है, अगर पूरा दा पूरा टब्बर बगैरत होवे ते फिर असीं की कह सकते हैं।
बस यार अज वास्ते इन्ना ही। अगर इन्ना ते डिटेल नाल वीडियो बनाइए तो सुबह तो शाम हो जाएगी, मगर इन्ना दियां यकीयां खत्म नहीं हो सकती। इन्ना दियां यकीयां नापने वास्ते हर एक ते अलग-अलग वीडियो बनानी पेगी। इस वजह नाल चैनल नू सबसक्राइब कर लो। एम करते हैं सिर्फ 50 सबसक्राइबर वास्ते, ते अगर सबसक्राइब कर लेता है तो बेल आइकन भी प्रेस कर लवो। कोई तरीका है भीख मांगने? तो वीडियो चंगी लगी है तो लाइक कर दियो। तो मिलेंगे नई वीडियो के नाल। थैंक्स फॉर वाचिंग।